दोस्तों, मेडिकल हमसफ़र चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मेडिकल हमसफ़र चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देंगे हमदर्द जोशीना कफ सिरप के इस्तेमाल से क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमदर्द जोशीना कफ सिरप के इस्तेमाल से सभी प्रकार की खांसी को दूर किया जा सकता है। दोस्तों, हमदर्द जोशीना कफ सिरप के इस्तेमाल से गले की खराश को दूर किया जा सकता है। दोस्तों, जोशीना कफ सिरप फेफड़ों पर जमे हुए बलगम को दूर करने में असरकारी दवा है। दोस्तों, जोशीना कफ सिरप पूरी तरह से साइड इफ़ेक्ट रहित है। दोस्तों, हमदर्द जोशीना के इस्तेमाल से किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट के बारे में। दोस्तों, जोशीना कफ सिरप के अंदर मुलेठी है जो अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदेमंद है। दोस्तों, जोशीना कफ सिरप के अंदर उन्नाब है जो अपने आप में बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों, जोशीना कफ सिरप में अमलतास है जो बहुत ही कामयाब और बहुत ही ज़बरदस्त जड़ी बूटी है। दोस्तों, जोशीना कफ सिरप में तुलसी है और दोस्तों, तुलसी अपने आप में सुपर इम्यूनिटी बूस्टर है। दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं, जोशीना कफ सिरप के अंदर सारे ही इंग्रेडिएंट नेचुरल हर्बल हैं। दोस्तों, हमदर्द जोशीना कफ सिरप दोस्तों, इस सिरप को छोटे और बड़े सभी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, बड़ों को 2 चम्मच सुबह शाम हल्के गुनगुने पानी से इस्तेमाल करना चाहिए और बच्चों को उनकी उम्र के हिसाब से आधी चम्मच, चौथाई चम्मच का इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।